गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम् अतुलितबलधामं हेमशैलाभदेहं दनुजवनकृशानं ज्ञानिनामग्रगण्यं सकलगुणनिधानं वानराणामधीशं रघुपतिप्रियभक्तं वातजातं नमामि। श्रीकृष्ण गोविंद मुकुंद कृष्ण श्रीकृष्ण विष्णु भगवन् नमस्ते प्रौढ़ान् षड्वर्गमहामयेभ्यो मां त्राहि नारायण विश्वमूर्ते। बोलिए सरस्वती मैया की जय हो महामहिमा तुम सृष्टि में सब तुमसे बुद्धि पाते हैं, अति निर्बल और मंद बुद्धि सच्चे ज्ञानी बन जाते हैं, अति निर्बल और मंद बुद्धि सच्चे ज्ञानी बन जाते हैं, अति निर्बल और मंद बुद्धि सच्चे ज्ञानी बन जाते हैं। हेलो गाइस, हम आप लोगों को पिछली बार यहाँ तक कथा सुनाए थे। अब आगे कथा हम प्रारंभ करने जा रहे हैं। सभी साधु संतों को मैं प्रणाम करती हूँ, वृंदावन धाम को प्रणाम करती हूँ। मैं नैमिषारण्य धाम में रहती हूँ हरदोई से, और उधर रघुनाथपुर में मेरी ससुराल है। बहुत ही पुण्य क्षेत्र है इधर। तो हम कथा सुनाने जा रहे हैं, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। और जो कोई गलती हो, त्रुटि हो तो आप लोग माफ करिएगा, क्योंकि हमें इतना कुछ नहीं आता है, ज़्यादा थोड़ा ही बहुत आता है बस। नामो प्रसाद शंभु विनाशी, जासु अमंगल मंगल राशि, महावीर बिन बहु हनुमाना, राम जासु जस आप बखाना। नाम प्रसाद शंभु अविनाशी, साजु सुमंगल मंगल राशि, सुख सनकादि सिद्धि मुनि जोगी, नाम प्रसाद ब्रह्म सुख भोगी। नाम ही के प्रसाद से शिव जी अविनाशी है और अमंगल वेश वाले होने पर भी मंगल की राशि है। सुखदेव जी और सनकादिक सिद्ध मुनि योगी गण नाम के ही प्रसाद से ब्रह्मानंद को भोगते हैं। नारद जान्यो नाम प्रतापु, जग प्रिय हरि हर हर प्रिय आपु, नाम जपत प्रभु कीन्हु प्रसादो, भगत शिरोमणि भे प्रहलादो। नारद जी ने नाम के प्रताप को जाना है। हरि सारे संसार को प्यारे हैं, हरि को हर प्यारे हैं, और आप श्री नारद जी हरि और हर दोनों को प्रिय हैं। नाम के जपने से प्रभु ने कृपा की, जिससे प्रहलाद भक्त शिरोमणि हो गए। ध्रुव संगिलानी जप्यो हरि नाम, पायो वचल अनुपम ठाम, सुमेरे पवन
राखे राम। ध्रुव जी ने ग्लानि से विमाता के वचनों से दुखी होकर सकाम भाव से हरि नाम को जपा और उसके प्रताप से अचल अनुपम स्थान ध्रुव लोक प्राप्त किया। हनुमान जी ने पवित्र नाम का स्मरण करके श्री राम जी को अपने वश में कर रखा है। अभी तू अजामिलु गजुगनि काऊ, भई मुकुट हरि नाम प्रभाऊ। कहूँ कहाँ लगी नामो बड़ाई, राम न सकहि नाम गुण गाई। नीच अजामिल गज और गणिका वैश्य भी श्री हरि के नाम के प्रभाव से मुक्त हो गए। मैं नाम की बड़ाई कहाँ तक कहूँ, राम भी नाम के गुणों को नहीं गा सकते। नाम राम को कल्पतरु कल कल्याण निवास, जो सुमिरत भयो भांगते तुलसी तुलसीदासु। जो सुमिरत भयो भांगते तुलसी तुलसीदास, सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। चौं जुग तीने काल तें लोका, भय नाम जपी जीव विसोका। वेद पुराण संत मत येहू, सकल सुकृत फल राम सनेहू। केवल कलयुग की ही बात नहीं है, चारों युगों में, तीनों कालों में और तीनों लोकों में नाम को जपकर जीव शोक रहित हुए हैं। वेद पुराण और संतों का मत यही है कि समस्त पुण्यों का फल श्री राम जी में या राम नाम में प्रेम होना है। ध्यानो प्रथम जुग मख वेद दूजे, द्वापर परितो सत प्रभु पूजे। कल केवल मल मूल मलिना, पाप पयो निधि जन मन दीवीना। पहले सत्य युग में ध्यान से, दूसरे त्रेता युग में यज्ञ से और द्वापर में पूजने से भगवान प्रसन्न होते हैं, परंतु कलयुग में केवल पाप की जड़ और मलिन है। इसमें मनुष्यों का मन पाप रूपी समुद्र में मछली बना हुआ है, अर्थात पाप से कभी अलग होना ही नहीं चाहता। इससे ध्यान यज्ञ और पूजन नहीं बन सकते। नामो कल्पितरु काले कराला, सुमिरत समन सकल जग जाला। राम नामो कलि अभिमत दाता, हित परलोक लोक पीतु माता। ऐसी कराल कलयुग के काल में तो नाम ही कल्प वृक्ष है, जो स्मरण करते ही संसार के सब जंजालों को नाश कर देने वाला है। कलयुग में ये राम नाम मनोवांछित फल देने वाला है। परलोक का परम हित ऐसी है और इस लोक का माता पिता है, अर्थात तो परलोक में भगवान का परम धाम देता है और इस लोक में माता पिता के समान सब प्रकार से पालन और रक्षण करता है। नहीं कैल राम नाम भगति विवेको, राम नाम लंबन येको। काले नेमि कलि कपट निधानो, नाम सुमिते सुमति सम रथ हनुमानु। कलयुग में न कर्म है न भक्ति है और न ज्ञान ही है। राम नाम की एक आधार है कपट की, राम नाम ही एक आधार है कपट की खान। कलयुग रूपी काल नेमि के मारने के लिए राम नाम ही बुद्धिमान और समर्थ श्री हनुमान जी हैं। राम नाम
भगवान है, कलयुग हिरण्यकशिपु है और जप करने वाले जन प्रहलाद के समान है। ये राम नाम देवताओं के शत्रु कलयुग रूपी दैत्य को मारकर जप करने वालों की रक्षा करेगा। भाए कुभाए अनक आलस हो, नाम जपत मंगल दिस दस हो, नाम जपत मंगल दिस दस हो। सुमेरी जो नाम राम गुण गाथा, करुणाए रघुनाथ ही माथा। अच्छे भाव प्रेम से, बुरे भाव बैर से, क्रोध से या आलस्य से, किसी तरह से भी नाम जपने से दसों दिशाओं में कल्याण होता है। उसी परम कल्याणकारी राम का नाम स्मरण करके और श्री रघुनाथ जी को मस्तक नवाकर मैं राम जी के गुणों का वर्णन करता हूँ। मोर सुधारे सोई सब भांति, जासु कृपा नहीं कृपाय घाती। राम सुस्वामी सुसेवक मोसो, निज दिस देखी दयानिधि पोसो। श्री राम जी मेरी बिगड़ी सब तरह से सुधार लेंगे, जिनकी कृपा करने से नहीं अघाती राम से उत्तम स्वामी और मुझ सरीखा बुरा सेवक इतने भी उन दयानिधि ने अपनी ओर देखकर मेरा पालन किया है। लोक वेद साहिब नीति, विनय सुनत पहचानत प्रीति। गनी गरीब ग्राम नर नागर, पंडित मूढ़ मलिन उजागर। लोक और वेद भी अच्छे स्वामी की यही रीति प्रसिद्ध है कि वो विनय सुनते ही प्रेम को पहचान लेता है। अमीर गरीब गंवार नगर निवासी, पंडित मूर्ख बदनाम यशस्वी। सुख भी कुक भी निज मति अनुहारी, न पहिए सराहत सब नर नारी। साधु सुजान सुशील निपाला, इस अंश भव परम कृपाला। सुकवि और कुकवि सभी नर नारी अपनी अपनी बुद्धि के अनुसार राजा की सराहना करते हैं और साधु बुद्धिमान सुशील ईश्वर के अंश से उत्पन्न कृपालु राजा सुनी सन्मान सुबानी। भनिते भगति नति गति पहचानी, यह प्राकृत मही पाल सुभाऊ। जान शिरोमणि कौशल राऊ। सबकी सुनकर और उनकी वाणी भक्ति विनय और चाल को पहचान कर सुंदर मीठी वाणी से सबका यथायोग्य सम्मान करते हैं। यह स्वभाव तो संसारी राजाओं का है। कौशलनाथ श्री रामचंद्र जी तो चतुर शिरोमणि हैं। रिझत राम स्नेह निसोते, को जग मंदो मलिन मति मोते। सठ सेवक की प्रीति रुचि, रखिए राम कृपालु। उपल किए जल जान जही, सचिव सुमति कपि भालु। तथापि कृपालु श्री रामचंद्र जी मुझ दुष्ट सेवक की प्रीति और रुचि को अवश्य रखेंगे, जिन्होंने पत्थरों को जहाज और बंदर भालुओं को बुद्धिमान मंत्री बना लिया।